इनके सिम्टम्स में देखिए तो खांसी रहना, नाक बंद रहना, स्नीजिंग रहना, रनिंग नोज रहना, लॉस ऑफ स्मेल रहना, और एक मोस्ट कॉमन सिम्टम पोस्ट नेसल ड्रिप। पोस्ट नेसल ड्रिप क्या है? ये आपको गले में एक इरिटेट म्यूकस करेगा, आपको लगेगा गले में पीछे की साइड म्यूकस ड्रिप कर रहा है, जिसकी वजह से आपको सांस में दिक्कत भी लगने लगती है। तो अगर आपको इनमें से कोई सिम्टम्स हैं तो आज ही जाके एलर्जी स्पेशलिस्ट या पल्मोलॉजिस्ट जाके जरूर मिलें। थैंक यू।